मेरे बचपन का प्यार से मेरी शादी, और वो शादी हमेशा अरेंज मैरिज ही रही। और जब वो लव मैरिज हुई तो हमारी ज़िंदगी पूरी होने को थी, क्योंकि कुछ बातें हमने दोनों ने अपने मन में ही छुपा कर रखी। वो बातें कभी लफ्ज़ बनकर बाहर आई ही नहीं। तुमने मुझसे कभी नहीं पूछा कि मैं किससे मोहब्बत करता हूँ, और मैंने भी कभी नहीं बताया। पर आज जब हम जिंदगी के इस मोड़ पर खड़े हैं, जहाँ वक्त की रेत मुट्ठी से फिसलती जा रही है, तो एक कहानी कहना चाहता हूँ। वो एक लड़की थी, न जाने कितने साल पहले की बात है। हम दोनों स्कूल में साथ पढ़ते थे। मैं हमेशा क्लास के कोने में बैठने वाला लड़का, जिसे कोई नहीं पहचानता था, ना याद रखता था, गुमसुम चुपचाप किताबों में घुसा रहता। शायद इसलिए नहीं कि मुझे पढ़ना बहुत पसंद था, बल्कि इसलिए कि यही एक तरीका था खुद को सबसे छुपाने का। और वो तो जैसे रोशनी थी, हर क्लास में सबसे आगे बैठने वाली, हर सवाल का जवाब देने वाली, हर टीचर की प्यारी, हर दोस्त की चहेती, हर बात में हंसने वाली, हर मोड़ पर बोल पड़ने वाली। उसके बाल लंबे काले, हर बार जब हवा चलती तो जैसे मेरी सांसें रुक जाती। उसकी आंखें, वो बड़ी बड़ी आंखें जिनमें दुनिया बसाई जा सकती थी, कानों में छोटी सी बालियां जो हंसने पर खिलखिला उठती थी, और उसकी आवाज़ वो बस बहती थी जैसे कोई नदी जो सबको दूर चली जाती थी, पर मेरे पास कभी नहीं आती थी। मैं उसे रोज देखता, बस देखता। उसकी एक मुस्कान मेरी पूरी दुनिया बन जाती, पर बात करने की हिम्मत नहीं हुई, कभी नहीं हुई। वक्त बीतता गया। हर हम स्कूल से कॉलेज में आ गए, और किस्मत ने चाहा तो कॉलेज में भी वही मिला। जब हम थोड़े और बड़े हो गए, पर मेरे अंदर का वो डर नहीं गया। मैं अब भी चुपचाप था, और वो सबकी पसंदीदा। मैंने कभी नहीं बताया कि मैं उसे चाहता हूँ, मैंने कभी उसे टच तक नहीं किया। बस हर रात अपनी डायरी में उसकी बातें लिखता, उसके कपड़े, उसके बाल, उसकी चूड़ियाँ, उसके गाने, उसके हंसने का अंदाज। फिर एक दिन पता चला, उसका रिश्ता तय हो गया। मेरी जिंदगी तो जैसे थम सी गई। किसी से कुछ नहीं कह सका, ना उसे रोक सका, ना खुद को रोने दिया, बस अंदर ही अंदर टूट गया। उसके कुछ ही दिन बाद मेरे घर वालों ने भी मेरे लिए रिश्ता ढूंढ लिया। कभी उसकी तस्वीर नहीं देखी, कभी किसी से सवाल नहीं किया, बस चुपचाप तैयार हो गया। मैंने उसका घूंघट उठाया, मैं पत्थर सा रह गया। वो वही थी, मेरी पहली मोहब्बत, जिसे मैं सालों से दिल में बसाए बैठा था, जिससे मैंने कभी कुछ नहीं कहा, जिसकी एक झलक पाने के लिए मैं हर रोज़ खुद से लड़ता था। उस दिन पहली बार मैं सच में मुस्कुराया, जैसे मेरी दुनिया मुझे मिल गई। मैं अकेले कमरे में जाकर बच्चों की तरह नाचा, रोया, हंसा। मैंने सोचा कभी कभी किस्मत भी वक्त से सुंदर खेल खेलती है। पर फिर शादी की पहली रात, वो मेरी डायरी पढ़ चुकी थी। मेरी हर पंक्ति, हर एक एहसास, हर लफ्ज़ जिसमें उसकी तारीफ थी, जिसने मेरी मोहब्बत छुपी थी। उसने कुछ नहीं कहा, बस मुझसे एक अजनबी सी हो गई। उसने मुझसे कभी नहीं पूछा कौन थी वो लड़की, पर उसके हर लम्हे में एक खामोश जलन थी, एक बेवजह तड़प, और जो उसके कभी जाहिर नहीं की, और मैंने कभी मिटाने की कोशिश नहीं की। मैंने उसे प्यार किया, हर रोज़ गजरे दिए, गुलाब दी, चूड़ियाँ पहनाई, हर त्योहार साथ मनाया, हर पल साथ चलने की कोशिश की। वो भी धीरे धीरे मुस्कुराना सीख गई, पर उस लड़की का नाम मेरी जुबान पर आज तक नहीं आया, कभी नहीं। शायद इसलिए नहीं क्योंकि वो नाम नाम नहीं था, वो मेरा एहसास था, वो मेरी चुप्पी का हिस्सा था, वो मेरी अधूरी कहानी थी। आज इतने सालों बाद जब हमारी बेटी ने मुझसे पूछा, पापा वो कौन थी जिससे आपने इतना बदल दिया, जिसके लिए आपने इतना कुछ लिखा, इससे पहले कि मैं कुछ कह पाता, तुम रोने लगी। कहा, बताओ न उसका नाम, मैं उससे मिलना चाहती हूँ, मैं उसे जानना चाहती। वो कौन थी जिसने तुमने इतना प्यार किया? और तुम्हारे स्कूल में था कोई ऐसा लड़का जो ज़्यादा बोलता नहीं था, जो हमेशा एक कोने में बैठता था, जो तुम्हारी हर बात को ध्यान से सुनता था, पर कभी कुछ नहीं कह पाया?
कोई ऐसा लड़का जो कॉलेज में तुम्हारे पीछे बैठता था, जो तुम्हारी हर बात को अपनी डायरी में लिखता था? वह लड़का, वह मैं ही था। तुम पत्नी अच्छी बनी, पर प्रेमिका कभी नहीं बनी। वो फूट फूट कर रो पड़ी। उसे समझ आ गया कि मोहब्बत जताई नहीं जाती, बताई नहीं जाती, निभाई जाती है। और मैंने निभाई, बस चुपचाप रहकर, बिना किसी शिकायत के। अब वक्त बहुत कम है, शायद उस नाम का कोई मतलब नहीं बचा, क्योंकि पहली मोहब्बत बस पहली मोहब्बत होती है। उसके लिए ना किसी से झगड़ा किया जाता है, ना किसी से लड़ाई। बस उसमें किया जाता है इंतज़ार, जो मैंने किया।